तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप इंस्टाग्राम से फुल एचडी में कोई भी रील्स विद म्यूजिक के साथ कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा, आप उसकी मदद से आसानी से कोई भी रील्स को विद म्यूजिक एंड विदाउट वाटरमार्क के अपनी गैलरी में डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप इंस्टाग्राम से कोई भी रील्स को डाउनलोड करते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैं रील सेक्शन में आता हूँ तो हमारे सामने एक रील्स आ रही है और हम इस शेयर के बटन पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर आपको रील्स में नीचे शेयर के बटन पे जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको डाउनलोड का बटन तो मिल जाएगा, लेकिन ये डाउनलोड का बटन भी हर एक रील में नहीं मिलेगा क्योंकि हर एक यूजर इसे अलाउ नहीं रखता। कोई डिसेबल रखता है, कोई इनेबल रखता है। तो चलिए हम यहाँ से अगर इस रील को डाउनलोड करेंगे भी तो ये रील्स हम सिर्फ 15 सेकेंड की और विदाउट म्यूजिक ही डाउनलोड कर पाएंगे। तो ऐसी ही प्रॉब्लम दोस्तों आपको भी आ रही है। और सेकंड तरीका आप करते क्या होंगे, आप जैसे कि यही रील है, अगर आप इसे स्टोरी में शेयर करके अगर इस रील को डाउनलोड करना चाहेंगे तो वही सेम प्रॉब्लम आपको शो होगी। जैसे कि इस रील को मैंने जैसे स्टोरी में शेयर कर दिया, अगर आप डाउनलोड करना चाहें स्टोरी से भी कर सकते हैं। तो हमने जैसे इस रील को शेयर किया तो थोड़ा सा आप जूम कर लीजिए और उसके बाद इस 3 डॉट पे क्लिक करके भी यहाँ से भी इस रील को डाउनलोड तो कर लेंगे। जो नीचे आपको ये सेव का बटन मिल रहा है तो यहाँ भी आपको वही म्यूजिक प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। तो चलिए इसका सही और आसान तरीका बताऊंगा जिसकी मदद से आप इस रील्स को विदाउट म्यूजिक वाली प्रॉब्लम आसानी से दूर कर सकते हैं और कोई भी वाटरमार्क का आपको इशू नहीं होगा। तो आपको करना क्या है, जैसे कि कोई भी रील अगर आप डाउनलोड करना चाहें तो सीधा आपको उस रील्स का लिंक कॉपी करना है। जैसे कि यहाँ पर आपको राइट साइड में कुछ ऑप्शन मिलते हैं जैसे लाइक, कॉमेंट, शेयर। तो शेयर के बटन पे क्लिक करना है और नीचे आपको यहाँ पर एक कॉपी लिंक का ऑप्शन मिल रहा है, सीधा इस कॉपी लिंक पे क्लिक करना है और उस रील का लिंक कॉपी कर लेना है। इतना करने के बाद आप जो भी ब्राउजर यूज करते हो, क्रोम ब्राउजर हो गया, जो भी ब्राउजर यूज करते हो, सीधा यहाँ पर मैंने सिर्फ इतना ही लिखा है इंस्टाग्राम रील्स डाउनलोड, और जो फर्स्ट में जो साइट ओपन हुई है तो वो यहाँ पर मैंने ओपन कर लिया है। अब आपको करना क्या है, वो लिंक यहाँ पर पेस्ट कर देना है। तो मैंने ये लिंक यहाँ पर पेस्ट कर दिया। यहाँ पर आपको 1-2 ऐड देखने को जरूर मिल सकती है। तो जैसे हम इस लिंक को यहाँ से पेस्ट करेंगे तो नीचे आपको सर्च रिजल्ट में यहाँ पर वो रील शो हो जाएगी जो अभी मैंने आपके सामने इसका लिंक कॉपी किया है। तो ये रील यहाँ पर शो हो गई। अब आपको करना क्या है, बस सीधा इस डाउनलोड के बटन पे क्लिक कर देना है। डाउनलोड के बटन पे क्लिक करेंगे, एक ऐड आएगी, आपको यहाँ से इसे रिमूव कर देना है और ऊपर की साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पर डाउनलोड फाइल लग चुकी है। तो हम वीडियो डिटेल पे क्लिक करते हैं तो यहाँ वो रील्स हमारी प्रॉपरली डाउनलोड हो चुकी है। मैं आपको प्ले करके भी दिखा देता हूँ। ये रील्स मैंने अभी अभी आपके सामने इसका लिंक कॉपी किया था और ये रील्स आसानी से हमने डाउनलोड कर ली है। इस रील्स में कोई भी वाटरमार्क का प्रॉब्लम नहीं है, ना ही इसमें कोई म्यूजिक का इशू। म्यूजिक मैं आपको प्ले करके नहीं दिखा सकता क्योंकि इस वीडियो में म्यूजिक सिर्फ सॉन्ग है, तो कॉपीराइट का इशू है। तो इसी तरह से दोस्तों अगर आप भी इंस्टाग्राम की कोई रील डाउनलोड नहीं कर पा रहे तो ये तरीका आप अपना सकते हैं और आसानी से कोई भी रील को डाउनलोड अपनी गैलरी में कर सकते हैं। फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम आए तो कमेंट करके बता दीजिएगा। चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।